के आ गया। इसमें आ गया। हाँ, अब मैं नाश्ता करने बैठी हूँ। पनीर की सब्जी, बटर पनीर की सब्जी और कोई नाश्ता मेरे को अच्छा नहीं लगता है। नाश्ता कर रही। ओ बाबा, ये मिर्ची भी लाती है। ये आज खुश है। दीदी तालिया, दीदी तो भी मन नहीं लग रहा था। ये परसों बोला चलो एकदम जिद करने लगे, घर जाना है। ये देखिए, इसको क्या स्पीकर बोलते हैं। ये स्पीकर, ये आदित्य को मैंने गिफ्ट किया और आदित्य ने एयरडॉप्स को मेरे को गिफ्ट किया। तुम खोलेगा बेबी? तुम खोलेगा क्या? ये भी हाथ लगा रहा है, हेल्प कर रहा है। और अभी आप लोगों को सारे ये वीडियोस दिखाने के लिए मेरे को क्या क्या पापड़ बेलने पड़ेंगे पता नहीं। ये आदित्य ने मुझे गिफ्ट किया, मैंने आदित्य को ये गिफ्ट किया। एयर ड्रॉप्स, ये इसको बाद में यूज करूंगी। और तो नींद ही आ रहा है, इसको यूज के बाद में दिखाएगा ना ऐसे टिंग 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 टिंग। पहले रिंग लाइट, अब ये। चलिए, मज़ा आ गया। चलिए, जय दादी की। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।